हेलो गाइस यार, मैंने एक चींटियों के ऊपर डॉक्यूमेंट्री बनाई है। तकरीबन 3 से 4 घंटे लगा के मैंने वो डॉक्यूमेंट्री बनाई है ऑन स्क्रीन टेक्स्ट के साथ ना। तो आपने वो वीडियो शुरू से लेके यहाँ तक जरूर देखनी है और कमेंट में मुझे बताना है कि ये डॉक्यूमेंट्री के अंदर वो क्या रहा है ना, तो आपको कैसी लगी है डॉक्यूमेंट्री ना। तो फिर अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस डॉक्यूमेंट्री के अंदर ये अंदर क्या हो रहा है। तो चलें तो वीडियो को शुरू करते हैं, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर से कर दें। A few moments later.